हम अक्सर कुछ घटनाओं को अपने साथ होने वाली अच्छी या बुरी घटनाओं का कारण मानते हैं, जैसे बिल्ली का रास्ता काट जाना, कुछ काम करने या कहीं जाते समय झींक का आ जाना आदि। परंतु ये सब उन घटनाओं से नहीं होता है, लेकिन ये हमें सावधान जरूर करती है। मतलब हमें पहले से ही सूचना दे देती है, जिससे कि हम उसका पहले से ही अंदाजा लगा सके।